अरे भगवान, ये पागल बच्चे अपने फोन के सामने दो छोटे स्कूटी को रखकर कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये बच्चे स्कूटी को चला रहे हैं। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने लाल मिर्च को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का लाल मिर्च की नाव पर बैठा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने जेसीबी को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जिस माँ ने आपको अपने जान से ज्यादा प्यार किया, उस माँ के लिए इतना भी नहीं कर सकते। और जिसका दिल पत्थर का है, वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़की कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की जेसीबी के ऊपर खेल रही है। मतलब ऑसम।